गाइस बच्चों के साथ पैकिंग करना बहुत मुश्किल है। मैं जमा रही हूँ और ये बिखेरे जा रहा है सारी चीज़ें। यू कैन रिलेट। पे देखो मैंने ये सब अंदर डाल दिया था सूटकेस में, ये महाशय ने वापस निकाल दिया है। ये देखिए यहाँ पर बच्चों के डायपर रखना एक सबसे बड़ा आफत का काम है। 7 दिन और पर डे 5 डायपर्स के हिसाब से 35 डायपर तो यही हो गए, और 10 तो कम से कम एक्स्ट्रा लेके चलने पड़ेंगे अगर पॉटी कर, मतलब ऑलमोस्ट 50 डायपर एक बच्चे के। आज इसमें फ्रूटी मिलता है। लुक एट आवर लगेज। अंकुर सामान के बारे में क्या ख्याल है तुम्हारा? वैसे लग रहा है पूरा गांव बसाने जा रहे हैं हम वहाँ पे। हाय हेल्दी स्नैक फॉर बेबीज। When Mayu wants to have it. ये मैं एप्पल ओटमील बना के लाई हूँ घर से फॉर Mayu's dinner and he is very hungry. हाँ ये लो लो ये लो Mayu पनीर खाएगा? फोकस मटर्स खिला दो। आराम से खा। अच्छा ऐसा किया, फिर क्या हुआ? वेरी टेस्टी।